जी तो गाइस ये रिव्यू वीडियो है ऑडियोनिक का स्पीकर है हमर H30 जो कि मैंने आज ही ऑर्डर किया ऑडियोनिक की वेबसाइट से 11/11 सेल पे। और इसका रिव्यू है, ये इसका साउंड बटन है और बाकी बटन कुछ साथ हैं। पीछे इसका आएगा ऑन ऑफ बटन, पावर बटन। ये बैटरी वाला स्पीकर है, इसकी बैटरी तकरीबन 5-6 घंटे चलती है। और इसके साथ एक वायरलेस माइक, एक अदद रिमोट और चार्जर मिलता है। ये इसमें USB मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन भी है, ऑक्स केबल भी लग जाती है और ब्लूटूथ से भी चलता है ये। इसके बीच में फ्रंट पे सामने ये लाइटें हैं जिसके 4-5 फंक्शन हैं, मुख्तलिफ लाइटें हैं, ये चेंज हो जाती हैं। ये ऑन ऑफ बटन है। आगे चल के वीडियो के अंदर हम आपको दिखाएंगे इसका साउंड रिजल्ट भी और इसका माइक का रिजल्ट भी। तो वीडियो आपने कहीं से भी स्किप नहीं करनी, पूरा देखना है। चैनल को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है और वीडियो पे कमेंट करना है। ये माइक है इसका, ये सिंगल बटन और डबल बटन होता है। सिंगल बटन ऊपर करो तो कनेक्ट हो जाता है और डबल दफ़ा बटन ऊपर करो तो ये चलने लग जाता है। और ये इसका रिमोट है, बेस वगैरह हर चीज़ इसी से सेट होती है। तो आज हम वीडियो बना रहे हैं अनबॉक्सिंग की। ये है ऑडियोनिक का हमर H30 स्पीकर है। तो इसकी आपको रिजल्ट भी चेक करवाएंगे, इसका माइक का रिजल्ट भी चेक करवाएंगे। तो वहीं चलते हैं वीडियो। तो अब ये इसके साउंड टेस्ट की। तो सबसे पहले हम माइक चेक करते हैं। तो ये माइक के ऊपर बटन बना हुआ है, इसको सिंगल ऊपर लाएंगे आप एक दफ़ा तो ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। और जब ये रेड लाइट जल बुझ हो रही होगी इसका मतलब ये कनेक्ट नहीं हुआ, जैसे ही ये जलने लग जाएगी तो इसका मतलब कनेक्ट हो गया। हेलो हेलो। तो जब ये दूसरी दफ़ा बटन आप ऊपर करेंगे तो फिर ये कनेक्ट हो जाएगा, इसके साथ चलने लग जाएगा। तो इसकी आवाज़ पहले फुल कर लेते हैं। तो अब ये इसकी आवाज़ फुल है और आपको माइक चला के दिखाता हूँ। हेलो तो आप देख रहे हैं हमारे ये मैं इतना फास्ट यूज कर रहा हूँ तो इसकी वजह से आवाज़ आपको डबल डबल आ रही है। वैसे थोड़ा दूर यूज करो तो बात क्लियर आती है और इसकी काफ़ी अच्छी रेंज है, तकरीबन 30-40 मिनट रेंज है इसकी। तो हम इसको बंद करते हैं और देखते हैं इसकी साउंड टेस्ट। एक हॉल के लिए काफ़ी है, 3 मरले का या 2 मरले का हॉल उसके लिए काफ़ी है और मतलब काफ़ी आवाज़ है। और ये सिर्फ रिमोट है, अगर रिमोट से ही आप आगे पीछे करना चाहें गाना, इसमें USB वगैरह लगती है तो सॉन्ग वगैरह आप आगे पीछे करना चाहिए तो रिमोट से हो जाएगा। वीडियो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।